हेलो दोस्तों, आइए आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एलियन एलएस जूनियर सिरप के बारे में कि एलियन एलएस जूनियर सिरप में कौन कौन सा कंपोजिशन रहता है, इसको कौन सा कंपनी बनाती है, ये कितने एमएल के पैक में आता है, इसका क्या क्या यूज है, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है तथा इसका क्या मार्केट प्राइस है। इन सारी बातों का आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं इनकी कंपोजिशन के बारे में। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सबसे पहला कंपोजिशन है लिबोसाल्ब्यूटामॉल, दूसरा है एम्ब्रोक्सोल, तीसरा है गुआनफेंसिन। आइए जानते हैं लिबोसाल्ब्यूटामॉल इसमें कितना मिलीग्राम में अवेलेबल रहता है। सबसे पहले जानते हैं इसमें लिबोसाल्ब्यूटामॉल। लिबोसाल्ब्यूटामॉल जो है एक ब्रोंकोडायलेटर एजेंट है। ये ब्रोंकाई को डायलेट करता है जिससे कि सांस लेने में आसानी होती है। लिबोसाल्ब्यूटामॉल इसमें बात करें तो 0.5 मिलीग्राम पर 5 ml अवेलेबल रहता है। दूसरा है एम्ब्रोक्सोल। एम्ब्रोक्सोल जो है एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। ये म्यूकस को तोड़ता है जिससे कि म्यूकस आसानी से बाहर आ सके। और एम्ब्रोक्सोल का दूसरा जो प्रॉपर्टी है एंटी इन्फ्लामेटरी, ये इन्फ्लामेशन को भी ब्रोंकाई में कम करता है। एम्ब्रोक्सोल इसमें 15 मिलीग्राम पर 5 ml अवेलेबल रहता है। तथा तीसरा जो है इसका कंपोजिशन गुआनफेंसिन। गुआनफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है, यह कफ को बाहर निकालता है। गुआनफेंसिन इसमें 50 मिलीग्राम पर 5 ml अवेलेबल रहता है। आइए बात करेंगे अब इसको एलियन एलएस जूनियर सिरप को कौन सा कंपनी बनाती है। एलियन एलएस जूनियर सिरप को बुएनो सैल्यूड केयर बनाती है। यह एक बहुत ही अच्छी तथा ब्रांडेड कंपनी है। अगर बात करें तो एलियन एलएस जूनियर सिरप कितना ml में आती है तो ये 60 ml में के पैक में अवेलेबल रहता है। अब हम लोग जानेंगे इसके यूज के बारे में। एलियन एलएस का जो यूज है, इस सिरप का जो यूज है, इसको यूज किया जाता है ब्रोंकाइटिस में, ब्रोंकियल अस्थमा में, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज में जिसको हम लोग COPD के नाम से जानते हैं, COPD में यूज किया जाता है। यह सिरप सांस लेने में आसानी दिलाता है। यह सिरप म्यूकस को लूज तथा थिनिंग करता है जिससे कि आसानी से कफ को बाहर निकाला जा सके। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका साइड इफ़ेक्ट है नौसिया, वोमिटिंग, डायरिया, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट, हेडेक। ये सब इसके सारे साइड इफ़ेक्ट हैं। अब हम जानते हैं इसके मार्केट प्राइस। अगर इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो अभी जो इसका मार्केट प्राइस है 80 रुपया है। ये जो है एलियन एलएस जूनियर सिरप, ये एक बहुत ही चर्चित तथा बहुत अच्छी मेडिसिन है। ये जो है अधिकतर बच्चों में यूज किया जाता है। ये एक बहुत ही, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे और ही ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल फार्मा फैक्ट को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।